हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और जैसा कि आप सभी को पता है, एलडीसी के प्रथम चरण के एग्ज़ाम के बाद सेकंड चरण में टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट उसके लिए गाइडलाइन जारी हो चुकी है और उसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो जिन भी दोस्तों का सेकंड चरण के लिए सिलेक्शन हुआ है, पहले तो उन सभी को बधाई। और मैं आपको बता दूं कि ये जो चरण है आपका 100 नंबर का होने वाला है और इस चरण में किस तरीके से क्या प्रकार चीज़ें रहेंगी ये पूरी हैं विज्ञप्ति। यदि आपने पढ़ी है तो अच्छी बात है, और नहीं पढ़ी है तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको सारी बताने जा रहे हैं। इसमें से देखिए, सीधा लिखा हुआ है संयुक्त भर्ती परीक्षा 2018 के द्वितीय चरण में इतने से इतने तारीख को जो संपन्न हुई थी, उसके लिए जो भी आपकी SSO ID उस पर मार्क लिस्ट दिखा दी गए हैं, या आपका रोल नंबर आपने चेक कर ही लिया होगा। और जो सेकंड चरण का फेज़ सेकंड है, जिसमें टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट आप लोगों का होने वाला है, उसके लिए अब आप लोगों का परीक्षण है, उसके रोल नंबर्स और जल्दी आपको उसकी डेट भी अनाउंस कर दी जाएगी। इसमें लिखा जा रहा है, कुछ विद्यार्थियों के कमेंट भी थे कि इस एवज में बोर्ड द्वारा निर्धारित श्रेणीवार निम्नानुसार कंप्यूटर शुल्क लिया जाएगा। तो ये सही है, बोर्ड का जो भी कंप्यूटर शुल्क है वो हमें देय होगा, जिसमें सामान्य वर्ग के विद्यार्थी 450 रुपये, OBC वाले 350 और ST SC वालों को 250 रुपये देना है। अब मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा, वैसे तो आप सभी को पता है इसमें दो प्रकार के टेस्ट हमारे होने वाले हैं, एक तो हमारा गति परीक्षण और एक हमारा एफिशिएंसी टेस्ट। अब गति परीक्षण और एफिशिएंसी टेस्ट में किस प्रकार से क्या है, देखिए दोस्तों, जो गति टंकण परीक्षण है उसका तो मतलब है आपको टाइपिंग करनी है। अब टाइपिंग में 10 मिनट आप लोगों को हिंदी टाइपिंग और 10 मिनट इंग्लिश की टाइपिंग होगी, जो आपके 25-25 नंबर की टाइपिंग है। और इसमें आपको 9 नंबर न्यूनतम लाना है, पासिंग मार्क्स इसका जो भी है। और जो 10-10 नंबर का है आपका दक्षता परीक्षण। अब दक्षता परीक्षण क्या होता है, बहुत से दोस्तों को ये नहीं पता, और जिनको पता है वो भी एक बार ध्यान से सुनें। दक्षता परीक्षण के अंदर आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की एक्सेल, इसका मतलब वर्ड और एक्सेल दोनों पे काम आना चाहिए, जिसके अंदर इन्होंने कुछ टॉपिक निर्धारित किए हैं। उन टॉपिकों के ऊपर ही आपसे सवाल पूछे जाएंगे, जिसमें इसमें लिखा हुआ है, देखिए, दोनों भाषाओं हिंदी और अंग्रेजी का प्रत्येक भाग 25 अंकों का होगा और प्रत्येक भाग के लिए 10 मिनट का समय दिया जाएगा, जिसमें इंग्लिश में आपके 500 शब्द होंगे और इंग्लिश में 400 शब्द होंगे। इसमें लिखा है प्रत्येक सही शब्द पर 0.05 अंक हिंदी में और 0.0625 अंक आपके इंग्लिश में दिए होंगे। अब इसमें आपको बताया गया किस तरीके से आपकी जो गलतियां हैं वो मानी जाएंगी, जिसमें गलत वर्ण टाइपिंग है, शब्दों का छूटना है, गलत जगह स्पेस लगा देना है, ब्राह्म चिन्हों का गलत प्रयोग है, या एक ही मात्रा को किसी अक्षर के ऊपर 2 बार लगा देना है, जिसके लिए इन्होंने बोला भी है। देखिए, यदि हम इंग्लिश में केवल हिंदी में टाइप करेंगे तो जब हम बोर्ड का कीबोर्ड द्वारा इसे टाइप करते हैं तो DSOY जो होता है वो केवल को टाइप करने के लिए सही शब्द होता है, लेकिन काफ़ी बार क्या होता है, एस हमसे काफ़ी बार दब जाता है, लेकिन एस अधिक बार दबने के बावजूद भी वो हमें एक्स्ट्रा हिंदी की टाइपिंग में इसलिए दिखाई नहीं देता, क्योंकि एस से जो है वो आपको केवल एक मात्रा जो ऊपर की ओर लगती है NAD वाली, वो ही दिखाई देती है। तो उसका क्या नुकसान है, उसका ये नुकसान है कि हमें दिखाई तो नहीं देगा लेकिन कंप्यूटर से गलत मान लेगा। उसी तरीके से यदि हम पे टाइप करें, ये केवल आपको उदाहरणों के लिए समझाया जा रहा है, इसमें अन्य किसी प्रकार की बात नहीं है। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे दक्षता परीक्षण की, ये तो बात हुई हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग की। और अभी यदि आपके मन में और कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में डाल दें। और बात हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग की है दोस्तों, तो मैं आपको एक बात बता दूँ, इसमें सिर्फ प्रैक्टिस आपको करनी है और आपको कुछ भी नहीं करना। बहुत से लोग बोलते हैं 4 मिनट में हिंदी टाइपिंग सिखा देंगे, 15 मिनट में हिंदी टाइपिंग दुगनी हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। है ना दोस्तों। तो मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, जो भी ये लोग बोल रहे हैं ये बिल्कुल गलत बोल रहे हैं। और यदि आपको आपकी हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग निकालनी है तो आपको सिर्फ अपनी टाइपिंग पे ध्यान देना है, अपनी स्पीड पे, अपनी एक्यूरेसी पे ध्यान दे रहा है। टाइपिंग का कोई भी शॉर्टकट दुनिया में मौजूद नहीं है। यदि आपको अपनी टाइपिंग की स्पीड अच्छी करनी है तो आपको प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। अब बात कर लेते हैं दक्षता परीक्षण की। तो इसके अंदर दोस्तों आपको MS वर्ड और ऑफिस के एक्सेल दोनों पे काम आना चाहिए। अब जिसमें आपके काम में इन्होंने पहले से ही टॉपिक्स फिक्स कर दिए हैं, किस टॉपिक से किस प्रकार के क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। जैसे कि अगर मैं वर्ड की बात करूँ तो इसमें पैराग्राफ, पेजिंग, हेडर, फुटर, फॉन्ट, बैकग्राउंड, टेबल, बॉर्डर, स्पेसिंग, फाइंड और रिप्लेस, और थोड़े बहुत और कुछ बेसिक कंसेप्ट जो हम आपको आगे इन सारी बच्चों को पढ़ाएंगे भी। और हमारे आने वाले वीडियोज़ में आपको ये सारी जानकारी बिल्कुल फ्री में उपलब्ध रहेगी।
आपका ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो हम ना पढ़ाएं और आपके एग्ज़ाम में आपको मिल जाए। बात करते हैं अगले दक्षता परीक्षण की, जो आपके एक्सेल पे होने वाला है, जिसमें आपको कट, कॉपी, पेस्ट, फॉर्मेटिंग, एडिटिंग, ऐड, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लाई, ये सारी चीज़ें होने वाली है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं आपके फ़ॉन्ट के बारे में। तो फ़ॉन्ट आपका डुअल 10 जो चलेगा, यदि कोई भैया वैन कुर्ती देर पे करते हैं तो भी वही सेम फ़ॉन्ट है। लगभग हम एक मंगल को छोड़ के जितने भी फ़ॉन्टों पे टाइप करते हैं हिंदी की, वो सबकी टाइपिंग फ़ॉन्ट सेम है। लेकिन फिर भी आज से यदि आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो डुअल 10 के ऊपर ही प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है दोस्तों, ये तो बात हुई आपकी टेक्स्ट और दक्षता परीक्षण की। और एक और बात, यदि आप चाहते हैं कि दक्षता परीक्षण पे स्पेशल तरीके से आपका कोई और वीडियो बनाया जाए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें, मैं आपकी जितनी हो सकेगा संभव मदद करूँगा। और एक बात मैं आपको बता दूं कि दक्षता परीक्षण के सारे वीडियो इस वीडियो के बाद आपको हमारे चैनल पे मिलेंगे, इसलिए उन वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे घंटे के आइकन को भी बता दें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशन समय पे मिल जाएं। धन्यवाद दोस्तों।